हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको रिव्यू देंगे बॉटम फ्रीज़र रेफ्रिजरेटर्स का, जो कि बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। मैंने ख़ुद बहुत सालों से बॉटम फ्रीज़र रेफ्रिजरेटर मैं यूज़ कर रही हूँ और मैंने हमेशा ये पाया कि इस रेफ्रिजरेटर ने हमारी काफ़ी हेल्प करी है। दोस्तों, अभी तक क्या होता था कि रेफ्रिजरेटर में फ्रीज़र जो है वो ऊपर रहता है और बाकी जो हमारा नॉर्मल फ्रिज है वो नीचे रहता है। तो इससे क्या होता है कि जो शेल्व्स आपकी ज़्यादा यूज़ होती हैं, जैसे जिसमें सब्ज़ी वगैरह होती है, वो नीचे की तरफ हो जाती है, तो आपको बार बार झुक कर सामान निकालना पड़ता था। और फ्रीज़र क्योंकि हमारे हाउस होल्ड में कम ही यूज़ होता है, गर्मी में तो ज़्यादा यूज़ हो भी जाता है, लेकिन फिर भी वो इस चीज़ के मुकाबले में कम यूज़ होता है। जैसे सब्ज़ी वगैरह या मिल्क वगैरह हम लोग निकालते हैं फ्रिज से, तो इस चीज़ में ये बॉटम फ्रीज़र ने मेरी काफ़ी हेल्प करी, क्योंकि फ्रीज़र में हम लोगों को कम सामान रखना होता है या दिन में शायद 1 या 2 बार सामान निकालना होता है, तो बार बार झुकना नहीं पड़ता इस फ्रिज को यूज़ करने के लिए। जितने भी चीज़ें आपको चाहिए जो फ्रीज़र में होती हैं, आपके फल, आपकी सब्ज़ी, मिल्क या कोई भी आपकी करी, चावल, जो कुछ भी आपने लेफ़्ट ओवर्स रखे हों, वो सब ऊपर की तरफ रहते हैं, जिसकी वजह से, और ड्रिंकिंग बॉटल्स, वाटर बॉटल्स भी सब ऊपर की तरफ रहते हैं। तो आप जो हैं, जो भी चीज़ चाहिए आपको निकालनी है, वो आप आराम से खड़े खड़े निकाल सकते हैं बिना नीचे झुके हुए। तो दोस्तों, इससे काफ़ी मदद होती है, स्पेशली उन लेडीज़ की जिनकी कमर में दर्द रहता है, तो वो उनके लिए ये एक बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी है दोस्तों। तो ये जो बॉटम फ्रीज़र रेफ्रिजरेटर्स हैं, ये काफ़ी टाइम से हैं मार्केट में, और हमने जब ख़रीदा था तब सिर्फ हायर का ही आता था। यही एक ब्रांड थी जिसने ये पहले लॉन्च किया था, या हो सकता है भाई मेरी नज़र में नहीं आया हो, मेरी नज़र में हायर का ही फ्रिज आया था, तो मैंने वही ख़रीदा था। लेकिन अब मैं देख रही हूँ कि इसके काफ़ी हर कंपनी ने ये बॉटम फ्रीज़र्स जो हैं ये लॉन्च कर दिए हैं, जैसे गॉडरेज ने, वर्लपूल, एलजी, पैनासोनिक, सभी कंपनीज़ में ये बॉटम फ्रीज़र टेक्नोलॉजी अवेलेबल है। लेकिन मैं आपको जो मैंने यूज़ किया है ओरिजिनली हायर का रेफ्रिजरेटर, मैं वो ही आपको बताती हूँ। देखिए ये दोस्तों, एक तो सबसे बड़ी बात कि जो मैंने बताया आपको कि फ्रीज़र नीचे रहता है, तो आपको बार बार अपनी जो भी डेली एसेंशियल्स हैं उनके लिए झुकना नहीं पड़ता। बस फ्रीज़र से अगर बर्फ़ निकालनी है, आइसक्रीम निकालनी है, तो दिन में 1-2 बार ही झुकना पड़ेगा। और उसके ऊपर से देखिए ये फ्रॉस्ट फ्री टेक्नोलॉजी है, तो आपको पता ही होगा कि इसमें फिर ज़्यादा बर्फ़ वगैरह जमती नहीं है दोस्तों। और इसमें एक मैकेनिज़्म रहता है कि आप जो है टेम्परेचर भी वेरिएट कर सकते हैं। अगर आपको फ्रीज़र में ज़्यादा कूलिंग नहीं चाहिए, लेट्स से आपको कोई ज़्यादा ज़रूरत नहीं है फ्रीज़र की, तो आप जो है फ्रिज में ही टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। इसकी आइसिंग टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी होती है दोस्तों। आप 1 घंटे में बर्फ़ इसमें जमा सकते हैं और यूनिफॉर्म कूलिंग रहती है। बहुत अच्छा सिस्टम है ये। और आपको मैं एक और बहुत अच्छी इसकी बात बताऊं कि ये जो है डबल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे चलता है दोस्तों। ये भी एक नई टेक्नोलॉजी है, जिन लोगों को नहीं पता हो मैं उनके लिए बता दूं कि इससे आपका बिजली का बिल बहुत कम आएगा। आप इस टेक्नोलॉजी को मत समझिए, बस इसका फ़ायदा समझिए कि जब भी आप इन्वर्टर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड एसी ख़रीदेंगे या रेफ्रिजरेटर ख़रीदेंगे, तो आपको आपका जो बिल है आप देखेंगे कि बिल्कुल आधा हो गया है। तो इन्वर्टर टेक्नोलॉजी बेस्ड चीज़ें ज़रूर ख़रीदें। और मुझे जहाँ तक ज्ञान है, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी अभी कूलिंग सिस्टम्स में ही अवेलेबल है, अभी हीटिंग सिस्टम्स में नहीं है। लेकिन वी होप सो, जैसे जैसे रिसर्च होती रहती है वैसे न्यू टेक्नोलॉजी मार्केट में आती रहती है। वी विल कीप यू अपडेटेड अबाउट टेक्नोलॉजी। तो ये देखिए दोस्तों, हायर का जो रेफ्रिजरेटर है, इसमें 1 साल की तो वारंटी रहती है ऑन द प्रोडक्ट, और 10 साल की वारंटी रहती है ऑन दी कंप्रेसर। इसके अलावा इसमें 1 आवर आइसिंग टेक्नोलॉजी है, टफन्ड ग्लास शेल्व्स हैं, तो बहुत पतले शीशे के आपको शेल्फ लगेंगे, लेकिन उनकी जो होल्डिंग कैपेसिटी है काफ़ी है। मतलब कि आप अगर उसमें कुकर भी रख दें भरा हुआ,
तो भी ये जो शेल्स हैं ये कभी टूटते नहीं हैं। तो ये जो इसमें टफन्ड ग्लासेस हैं ये काफ़ी मज़बूत हैं। और दोस्तों एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी वो ये है कि इसमें जो वेजिटेबल बॉक्सेस हैं वो काफ़ी बड़े हैं साइज़ के। और इसमें 2 बॉक्सेस दिए रहते हैं, वन इज़ फॉर वेजिटेबल एंड अनदर इज़ फॉर फ्रूट्स। दोस्तों बहुत ही क्लीन बैग रहेगा। कोई जैसे पहले के रेफ्रिजरेटर्स में आता था कि कॉइल्स लगे रहते थे, वो सब इसमें नहीं होता। और जो इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है दोस्तों, ये आप ज़रूर देख के अपना कोई भी अप्लायंस ख़रीदें, जब भी ख़रीदें कि उसमें इन्वर्टर टेक्नोलॉजी होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आपको एक सुपर फास्ट कूलिंग मिलेगी, स्टाइल मिलेगा और सेविंग्स भी मिलेंगी लॉन्ग टर्म पे। आप देखिएगा। और बहुत ही अंदर से इंटीरियर्स अगर मैं आपको इसके दिखाऊं तो बहुत ही खूबसूरत सा दिखने वाला ये रेफ्रिजरेटर है। जैसे आप खोलते हैं तो लाइट्स ऑन हो जाती हैं और फिर चकाचक रेफ्रिजरेटर आपको दिखता है। बहुत ही ईजी टू मेंटेन है क्योंकि सिर्फ ग्लास की शेल्स हैं और जो भी वॉल्स हैं वो सब प्लास्टिक की बनी हुई हैं, तो आपको उनको मेंटेन करना बहुत ही आसान हो जाता है। फ्रॉस्ट फ्री टेक्नोलॉजी है और एंटी फंगल इसमें गैस्केट्स रहती हैं दोस्तों। बहुत ही एस्थेटिक सी डिज़ाइन है, कोई उसमें हैंडल वगैरह नहीं निकले रहते। बहुत ही अच्छा सा वो है, इसका आउटलुक बहुत खूबसूरत रहता है हायर के रेफ्रिजरेटर्स का। 1 आवर की आइसिंग टेक्नोलॉजी रहती है। वेजिटेबल बॉक्सेस काफ़ी बड़े बड़े हैं, आपको नॉर्मल फ्रिज से ज़्यादा बड़ा साइज़ मिलेगा ताकि आप ज़्यादा स्टोर कर सकें। ट्विन इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मिलती है, टफन ग्लास शेल्स मिलते हैं और दोस्तों स्टेबलाइज़र फ्री ऑपरेशन मिलता है। मतलब कि आपको इस फ्रिज में कोई स्टेबलाइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसमें इनबिल्ट रहता है। स्टेबलाइजिंग कैपेसिटी इसके अंदर इनबिल्ट है। और क्योंकि ये इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है तो आप इससे काफ़ी अपना पैसा बचा सकते हैं लॉन्ग टर्म पे। और दोस्तों मैं आपको बताऊं कि इसमें आपके लिए मैं इसको ख़रीदने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। और जब भी आप इसको ख़रीदें आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं और आपको फिर कंपनी से इंस्टॉलेशन के लिए लोग आ जाएंगे और आप जो है इसको आराम से अपने घर में लगवा सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जिन लोगों के साथ स्पेशली कमर की प्रॉब्लम है या एज ज़्यादा है तो उन लोगों के लिए टेक्नोलॉजी बहुत अच्छी है कि आपको बार बार झुक के फ्रीज़र से बार बार झुकना नहीं पड़ेगा। आप ये डेली एसेंशियल्स के लिए जैसे आपको फल हैं, फ्रूट्स हैं, फल हैं या वेजिटेबल्स हैं, इन सब के लिए ज़्यादा, क्योंकि यही चीज़ें हम ज़्यादा निकालते हैं, वाटर बॉटल्स हैं, इन सब के लिए झुकना नहीं है। आप आराम से खड़े खड़े अपना पूरा फ्रिज मेंटेन करिए। तो दोस्तों इस फ्रिज को एक बार अगर आप चाहते हैं, अगर आप नया फ्रिज ख़रीदना चाह रहे हैं तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए। मेरी तरफ से इसको थम्स अप है और हाई रिकमेंडेशन है। इसको ज़रूर ट्राई करें और फिर मुझे भी कमेंट बॉक्स में बताएं कि ये आपको कैसा लगा। डिफरेंट प्रोडक्ट रेंजेस में ये आपको मिल जाएगा, डिफरेंट लीटर्स में। तो डिपेंडिंग ऑन योर फैमिली साइज़ आप जो है इसका साइज़ रेफ्रिजरेटर का सेलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आप इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और दोस्तों इस टेक्नोलॉजी का यही नारा है कि झुकना मना है। किसी के सामने मत झुकिए और अपने फ्रिज के सामने तो बिल्कुल मत झुकिए। थैंक यू दोस्तों।